बढ़ाइए, छोड़िए, छोड़िए, यही ना। ये पोर्शन में ये पेन है, ये है ना। पूरा पोर्शन है, इसको भी आज एडजस्टमेंट करूँगा, उसके बाद कटिंग करूँगा इसको। ये पूरा जो पेन है ना, ये निकल जाएगा। जो रोटी का काट होता है ना, अपन यहाँ पे, यहाँ ये पोर्शन ये यहाँ ये पोर्शन है ना, लड़की के, इस पर हल्का सा कंप्रेशन है, तो इसको निकालना है, लूज करना है। बस ये लूज हो गया, बस अब हाथ घुमा के देखिए आप, दर्द नहीं होगा। तो इसको हम सेट कर देंगे, ये कर देंगे। चलिए इस तरह करिए, सीधा करिए, यूज करिए, उधर मीटर चलाना और चलिए उठाइए, हाँ सीधा करिए, उठाइए इधर से, और उठाइए, दूसरा पैर उठाइए इसको, उठाइए पैर को, और उठाइए, अभी यहाँ पे थोड़ा खिंचाव है, उठाइए और उठाइए, कौन सी नहीं है?
ये हो जाएगा। आराम से बटन को नीचे करो इसे। बिना छोड़ी बटन देखें। रेडी? सेट कर दूंगा नहीं तो उनको आपका बैग आधा काम होगा। पीछे से खींचना, पीछे खींचना और पीछे खींचना। सेट करवाऊंगा ना घिस देगा, आपको घिसा जाएगा। सेट अगर नहीं करवाऊंगा तो घिसा जाएगा। नहीं फिर आगे जगह और प्रॉब्लम है। नहीं हो रहा है समझ लो। थोड़ा कम है लेकिन ज़्यादा तो जा रहा है ना। ये पोर्शन में होता है, ये है ना। देखिए वो उधर हाथ में ना परफेक्शन करते किस वक्त में से समझ गए? आप घुमाइए। अंदर किस जगह पे आ रहा है? ये ये आ रहा है नीचे खींचना आपको।
जा रहे हैं वापस तो तब कहाँ पे आगे की तरफ आ रहा है, हाँ, आगे की तरफ आ रहा है। आप ऊपर करिए, पकड़ना है कहाँ, पीछे की तरफ रहना और पीछे। और पीछे लेना आपको, और पीछे। बहुत कम हो गया, ये तो लाइन है लाइन अभी भी है ना, फिर से आप नीचे खींचिए। हम सीधे एकदम चलो करिए। ये ऐसे करना है ना। पेट के बल में। प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं, लाइक कमेंट शेयर। धन्यवाद।